आज का वर्ड है स्नोर। स्नोर का हिंदी में मतलब होता है खर्राटे लेना। इस वर्ड का इंग्लिश मीनिंग है द नॉइजी साउंड मेड ड्यूरिंग स्लीप। इस वर्ड के सिनोनिम्स हैं वीज, स्नॉट, गैस्प एंड हफ। इस वर्ड का पहला एग्जाम्पल है आई कुडंट स्लीप ड्यू टू हिज स्नोरिंग। इसका मतलब है उसके खर्राटों के कारण मुझे नींद नहीं आती थी। इस वर्ड का दूसरा एग्जाम्पल है ही स्टार्टेड टू स्नोर लाउडली। इसका मतलब है वह ज़ोर ज़ोर से खर्राटे लेने लगा। तो दोस्तों ये था मीनिंग वर्ड स्नो का। दोस्तों वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।